नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन रिव्यूज़ में आपका स्वागत है। पेश करो इफेट्रेक्स सिरप का रिव्यू। इफेट्रेक्स सिरप एलेम्बिक फार्मास्यूटिकल का बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट है। दोस्तों ये बहुत मशहूर है। ये ड्राई कफ, एलर्जी जैसे कि नाक बहना, खुद से पानी आना, छींक आना आदि के इलाज की बेहतरीन दवा है। ये एलर्जी कफ, कॉमन कोल्ड, नसल कंजेशन, ब्रोंकाइटिस के इलाज की बेहतरीन दवा है। ये कफ सप्रेसेंट है, एंटी एलर्जी के, एंटी टसिव है। दोस्तों ये 100 ml की बोतल में आता है। बढ़िया लुक है, इजी टू यूज़ और इजी टू ट्रैवल है। ये आकर्षक लेबलिंग में टेस्ट और फ्लेवर दोनों एक्सीलेंट है। इसे कारण बच्चे इसे बहुत पसंद करते हैं और बड़े भी दोस्तों, और इसी सिरप की डिमांड करते हैं। ये लोगो देखिए आप भी और एक आप भी। ये इंडिकेट करेगा कि आपने ओरिजिनल इफेट्रेक्स सिरप खरीदा है। ये बहुत सस्ता है, इसकी कीमत सिर्फ 67 रुपीज़। ये सभी मेडिकल स्टोर्स में और ऑनलाइन अवेलेबल है। जानते हैं इसका कंपोजिशन। दोस्तों कंपोजिशन जानने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कीजिए और बेल आइकन को दबाएं, जिससे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्रीमियम मिल सके। इफेट्रेक्स सिरप में डेक्स्ट्रोमिथार्फन, फेनिलेफ्रिन और क्लोरफेनेरामाइन मैलेट। डेक्स्ट्रोमिथार्फन ड्राई कप का और सीपीएम मतलब क्लोरफेनेरामाइन मैलेट सर्दी के या एलर्जी के सिम्टम्स से राहत देता है। सीपीएम बेस्ट एंटी एलर्जी के, रनी नोज, वाटर आइज, स्नीजिंग का सही इलाज करता है। दोस्तों फेनिलेफ्रिन नसल डिकंजेस्टेंट है, नसल कंजेशन से राहत देता है। डेक्स्ट्रोमिथार्फन बेस्ट कफ सप्रेसेंट है। दोस्तों इसका फ्लेवर और टेस्ट एक्सेलेंट होने के कारण इसे बच्चों से दूर रखेगा, नहीं तो बच्चे पूरी की पूरी बोतल खत्म कर सकते हैं। दोस्तों देखते हैं इसका डोज। बड़ों में 10 ml 3 बार और बच्चों में हाफ डोज। इसे डॉक्टर की सलाह से ले, अवॉइड सेल्फ मेडिकेशन। ये शेड्यूल एज्ड रखें, विदाउट प्रिस्क्रिप्शन ना कर दे। यह सभी एक्सपर्ट डॉक्टर की पसंद है। ये सेफ है, इफेक्टिव है और सस्ता भी है। अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।